আপনারা আগের ভিডিওতে দেখেছেনই, আমি আমার কাউসার্ফিং হোস্টের ঘরে এসে গেছিলাম ভুবনেশ্বরে। আমি কীরমভাবে ছিলাম, কাউসার্ফিং বেসিক্যালি কী সেটা আমি আপনাদের বুঝিয়েছিলাম। এবার আজ এখন বাচ্চে 5:30 থেকে 6টার ভিতরে বাচ্চে, আমি রেডি হয়ে বেরিয়ে এসেছি, আমার হোস্ট আসবে, আমরা যাব পুরী মন্দির দর্শন করতে এবং মেবি সমুদ্রে স্নানও করব। তো সাথে থাকুন, সব জার্নিটাই আপনাদের দেখাবো। It's a birthplace of Lord Chaitanya, incarnation of Lord Krishna, and it's very, very special place, Mayapur. Mayapur is in my heart. Mayapur is in your heart. Such a golden heart. Thank you so much. Thank you so much. Good morning, dosto. Welcome back. আপনারা আগের ভিডিওতে দেখেছেনই, আমি আমার কাউসার্ফিং হোস্টের ঘরে এসে গেছিলাম ভুবনেশ্বরে। আমি কীরমভাবে ছিলাম, কাউসার্ফিং বেসিক্যালি কী সেটা আমি আপনাদের বুঝিয়েছিলাম। এবার আজ এখন বাচ্চে 5:30 থেকে 6টার ভিতরে বাচ্চে, আমি রেডি হয়ে বেরিয়ে এসেছি, আমার হোস্ট আসবে, আমরা যাব পুরী মন্দির দর্শন করতে এবং মেবি সমুদ্রে স্নানও করব। তো সাথে থাকুন, সব জার্নিটাই আপনাদের দেখাবো। যাই হোক, তো ভাই লোক সবাই দেখতেই পাচ্ছ, আমার হোস্ট চলে এসছে রেডি হয়ে, একদম ঝাঁকাস লাগছে। আমরা এখন যাচ্ছি, কোথায় যাব আমরা? পুরী জগন্নাথ মন্দির দেখতে। তো সাথে থাকো, চলো দেখা যাক। আর রাস্তায় এত এত কুকুর, কি বলবো। কুকুর দেখেই ভয় লাগে আর, যখন তখন খ্যাক করে কামড়ে দিলে ওদের মুডের ঠিক থাকে না, ওদের মুডের ঠিক থাকে না, যখন তখন কামড়ে দিল ব্যাস শেষ খতম। এমনিতে রাস্তাঘাটটা কিন্তু খুবই ভালো। কালকে আস্তে আস্তে ভুবনেশ্বর যখন আসছিলাম তখন আপনাদের দেখিয়েছিলাম রাস্তার ধারে গাছ প্রচুর লাগিয়েছে এরা, মানে আপনারাই দেখুন। এটা তো নর্মাল হাই রোডে কিরকম গাছ লাগিয়েছিল দেখেছিলেন? দু সাইডে দুটো লেন আর মাঝখানে পুরো গাছের ভান্ডার, এরকম সব জায়গাতেই হওয়া দরকার, তাতে পরিবেশও ভালো থাকবে আর মানে যত গ্রিনারি বানানো হবে ততই তো থাকবে না পরিবেশ ভালো। এটা খুব ভালো কনসেপ্ট। ক্যা ভাইয়া ঠিক নেই বল রা হুম? গো গ্রিন, বহুত গ্রিনারি হ্যায় বো ইয়ে সিটি। ও আনে কে বক্ত না, ও সিটি এন্ট্রি করনে কে বক্ত বহুত গ্রিন গ্রিন, পুরো ইয়ে গ্রিন সিটি হ্যায় কিউকি ইয়াহাঁ পে পেড় পৌধা জ্যাদা হ্যায়। আচ্ছা, 80% পেড় পৌধা হ্যায়। 80% पेड़ पौधा है और यहाँ पे आपको बहुत अच्छा, मतलब ये सिटी बहुत अच्छा लगेगा आपको, साफ सफाई बहुत नीट एंड क्लीन है। हाँ, बहुत साफ सफाई है, बहुत अच्छा है। और यहाँ पे थोड़ा जो गवर्नमेंट का जो रोड वगैरह कम्युनिकेशन है सही है, बहुत अच्छा है। और धीरे धीरे ये बहुत अच्छा लगेगा साफ सफाई में। अच्छा, तो भैया तो दादा बोलते जे নিট অ্যান্ড ক্লিনের দিক থেকে এই শহরটা একদম টপে, সেটা আস্তে আস্তেই দেখেছিলাম কালকে। যাই হোক, আগে আগেও দেখি। जो मानते हैं जो भगवान का भी पंडित लोग होते हैं जैसे हम जैसे हैं। अच्छा भैया, यहाँ पे सब लोग क्या वेजिटेरियन है उड़ीसा में? देखिए, जो भगवान का सेवा करता है वेजिटेरियन बहुत ज़्यादा है, मतलब आप मान के चलिए कि भेज ज़्यादा लोग पसंद करते हैं भेज, क्योंकि भगवान का जो प्रसाद होता है वो भी महाप्रसाद जो होता है वो भी पूरा भेज का होता है, पूरा भेज का। काफ़ी लोग भेज खाते हैं, भेज प्रेफर करते हैं, लेकिन यहाँ पे तो इंटरनेशनल क्यूजिन सब कुछ चलता है, मतलब इंडियन चाइनीज तंदूर सब कुछ चलता है इधर। और वो घर पे नहीं ला के खा सकता? हाँ, घर पे थोड़ा सा, बाहर में खा सकता है? हाँ, घर पे थोड़ा सा रेस्ट्रिक्शन है, ऐसा कि मतलब खा सकता है, मतलब
हर कोई नहीं खाता, जो वेजिटेरियन है वो तो वेजिटेरियन है और जो नॉन वेज खाते हैं वो तो बिल्कुल ला के खा सकते हैं। ठीक, আমরা বাস থেকে নেমে গেছি, এখন আমরা হাঁটছি, কিন্তু আমি মনে হয় না যে ভাই যেটা বললো সেটা সবটাই এসেছে বলে। ওই ডিটেলসে জিজ্ঞেস করি আমরা কোথা থেকে কোথায় এলাম। 20 টাকার টিকিট নিয়েছি বাসে, এইটাতে মানে সিটি থেকে সিটির বাইরে এলাম। ভাইকে ডিটেলসে জিজ্ঞেস করি, যেটাতে আপনাদেরও হেল্প হবে। তো পুরী জানে কে লিয়ে আপ পেলে এসে কিজিয়ে কি পুরী জানে কে লিয়ে আপ आप भुवनेश्वर से आप कहीं पर भी स्टेशन में है या एयरपोर्ट में है और कहीं पर भी है, आप कल्पना स्क्वायर आ जाए। कल्पना स्क्वायर का पास स्टेट म्यूजियम है, वो जो स्टेट म्यूजियम है वहाँ पर बस स्टैंड है। वो बस स्टैंड क्या है, वो पुरी और कोनार के लिए जाने के लिए वहाँ पर आपको गेटवे मिल जाएगा। वहाँ पर बस स्टैंड है, आपको गवर्नमेंट बस मिल जाएगा। और अगर आप मो बस में जाना चाहते हैं तो 70 नंबर वो कोनार जाता है इधर, और 50, 51, 33, 34 ऐसा नंबर जो है वो पूरी के लिए जाता है। और नहीं तो प्राइवेट सर्विसेज है, प्राइवेट बस भी है, आप जा सकते हैं, प्राइवेट बस भी लेके जा सकते हैं, एकदम आराम से जा सकते हैं और आपका सफ़र बहुत अच्छा रहेगा। आप कल्पना तक आइए और कल्पना बस स्टैंड जो है स्टेट म्यूजियम के पास में है, वो स्टेट म्यूजियम के पास आके इधर से आप जा सकते हैं। कोनक जाइए, पूरी जाइए और अस्तरंग जाइए, इधर से ही मिल जाएगा आपको। ठीक है, थैंक यू। तो देख ले भाई, আমরা এখানে পাবলিক ট্রান্সপোর্ট ইউজ করছি, আর আপনারাও পাবলিক ট্রান্সপোর্ট ইউজ করে হয়তো বেশি সুবিধা ভুক্ত হবেন, তাই আমি বললাম। আর একটা বাস ধরবো এরপরে, সেখানে যাই, তারপরে আপনাদের দেখাচ্ছি। এখন আমরা লেফট সাইডে যেখানে ছিলাম সেখান থেকে লেফট সাইডে শিশু ভবন পড়ে, ওইদিকে একটা ফ্লাইওভার আছে যেটার উপর দিয়ে আমরা যাচ্ছি। এই ফ্লাইওভার দিয়ে আপনারাও চলে এলে এই ফ্লাইওভারটা ক্রস করেই বাস স্ট্যান্ড পেয়ে যাবেন, তো আপনাদের সুবিধা হবে। আর বাস যেটাতে আমরা আসছিলাম সেটাতে থাকলে শর্টকাট রুট হ্যাঁ সোজা অনেকটা দূরে গিয়ে নামাতো, তখন আপনাদের অনেকটা হাঁটতে হতো। এটা শর্টকাট 10-15 মিনিটের মধ্যে, এটাই ফায়দা হয় একটা লোকালের সাথে ঘোরার। जैसे फ्लाई ओवर हो गया जो हमारे शिशु भवन स्क्वायर से, वो इसमें आप अगर पैदल चल के आ सकते हैं तो ये बहुत शॉर्टकट हो जाता है। आप पैदल चल के आए तो आगे से उसको पार करने से, ब्रिज को पार करने से वो आपको आ जाएगा, इधर ही मिल जाएगा, आगे से कल्पना बस स्टैंड मिल जाएगा। तो ये बेहतर होगा कि आप रूट को याद रख ले, ये इंफॉर्मेटिव है थोड़ा, ये तो এখানে কয়েকজন জগিং করছিল আর মন্দিরটা এত সুন্দর লাগছিল, আমি এখানে একটা ফটো তুলে দিয়ে দেবো আপনাদের সামনে, আপনারা হয়তো ঠিক মতো দেখতে পারলেন না। মাউসী মাকা টেম্পল বহুত পুরানো টেম্পল মাউসী মাকা। উড়িষ্যার মল ভাই, গ্যালারি মল, সামনে স্টেট মিউজিয়াম, এর সামনে স্টেট মিউজিয়াম, আচ্ছা সামনে সামনে বাস স্ট্যান্ড হ্যাঁ আচ্ছা মল কে সামনে বাস স্ট্যান্ড হ্যাঁ জি মল কে সামনে বাস স্ট্যান্ড ঠিক আছে। বলো ভিডিও পিছে বলো ভিডিও বানাও দেখো বো থোড়া স্টেট মিউজিয়াম দেখো এটা হচ্ছে স্টেট মিউজিয়াম আর এর পাশেই হচ্ছে বাস স্ট্যান্ড যেখান থেকে আমরা পুরী কনক কোথাও কার জন্য আমরা বাস পেয়ে যাবো। সান টেম্পল জগন্নাথ টেম্পল জগন্নাথ ধাম, আচ্ছা হ্যাঁ স্টেট মিউজিয়াম
ये स्टेट म्यूजियम है, वो स्टेट म्यूजियम से आपको यही है आपका डेस्टिनेशन, इधर से आपको जाना पड़ेगा, यही है गेटवे और स्टेट म्यूजियम का बात। टोल प्लाजाटा गल जेटा देखाल से पिपिली ग्राम एखे हैंडिक्राफ्टर जो खूब बेसि फेमास अपना शुने थकबें चाँद माला जेटा एरा निजे विभिन्न कलरफुल दिए बनाए पुरो डिटेल्स अपनी आर होस्टर थे सुन लोकाले का। हाँ, ये पिपली जो है, पिपली का शहर में ये बहुत हैंडीक्राफ्ट मेड है, हैंडमेड है। अच्छा, वो पिपली का जो हैंडमेड चांदवा है, ये हैंडमेड चांदवा जो है वो स्पेशली वो लाइटिंग करने के लिए बहुत बहुत पुराना ट्रेडिशन है। भगवान का पास लगता है, वो लाइटिंग कर सकते हैं। आजकल तो लोग उसको डेकर में भी यूज़ कर रहे हैं। वो बहुत ही सुंदर होता है, बहुत ही हाथ का काम होता है, वो हाथ का कारीगरी होती है। और यहाँ पे जो हाथ का कारीगरी लोग हैं वो बहुत अच्छे बनाते हैं। वो चांदवा बहुत फेमस है, लगभग आप पूरे आप मान के चले अराउंड द ग्लोब वो लोग उसको प्यार देते हैं। कोई भी आता है उड़ीसा, वो चांदवा बिल्कुल लेके जाता है, नहीं तो पूरी में वो खरीदता है, चांदवा वो बिल्कुल खरीदता है। वो एक बहुत अच्छा है, आप लेके उसको लाइट लगा सकते हैं, लाइटिंग कर सकते हैं, घर में डेकोर कर सकते हैं। बंधुरा नेमे पड़ेछि पूरी बस स्टैंड, एबार पूरी मंदिर दिखे जाब हमें। एखे अटो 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 एत कर मैंने जेते ही वो साथी बस स्टैंड अटो वाले साथ बोझाना हलो हमार होश बोझाल जो प्रथम जा मंदिर जाए तर अपना देखा ठीक है। हमारी अभी एखन আমাকে কি একটা দোকানে এসেছি, এখানে भगवान का भी प्रसाद है, इसको फेनी बोलते हैं, ये बहुत अच्छा है। आप इसको खाएंगे, एक बार खाएंगे तो बिल्कुल जगन्नाथ जी का याद आएगा। ये आप देखिए कितना सारा, देखिए। और इन भाई से मिलिए, उनसे भी आप लीजिए, ये बहुत अच्छा बनाते हैं। आपका नाम बोलिए भाई। प्रज्ञान, प्रज्ञान। और ये प्रज्ञान जी होती से आम ओडिया आमर एठिकार से निजे ही बनाऊँच निजे ही बनकर खावा दौरान, ये बहुत बढ़िया जिनस। आप फेणी जब भी आसवे या फेणी ट्राए करूँ, ये भोग प्रसाद भी लगता है, आप भोग बना सकते हैं, भगवान का पास भोग बना सकते हैं, बहुत ही अच्छा है। ठीक है, ऑल द बेस्ट। अब खा ए खे देखी की रकम फेणी भलो क्रांची और मिस्टी मैं गजा टाइप है गजा टाइप पेनी पेनी एके बोले पेनी बहुत मस्त। नमस्ते भैया, এখানে বাস স্ট্যান্ডে নেমে নেমে এত এত ফেনি দোকান, ফেনি গজা আর কে কে ভাইয়া ফেনি গজা হ্যাঁ ভোগ। यहाँ पे तो बहुत सारा खाना मिलता है, इधर सफल फूड मिलता है, दही बड़ा मिलता है। ये मौसीनाथ का टेम्पल है, भगवान जगन्नाथ जी का मौसीनाथ का टेम्पल है। आ जाओ थोड़ा इधर जी। नमस्ते, जय जगन्नाथ, जय जगन्नाथ। आपको अगर आना है तो आप आएंगे तो पुरी का बस स्टैंड है, पुरी का बस स्टैंड का बाजू में अगल में राइट साइड में ये देखिए गुंडीटे टेम्पल है, ये मौसी माँ का टेम्पल है, ये जगन्नाथ जी का। तो आप इसको पहले दर्शन करवा लीजिए, पहले राइट साइड में ही आता है आपका जो मंदिर आता है, आपका गुंडीचा मंदिर, ये बस स्टैंड का बाजू में ही आता है। आप यहीं से शुरू कर सकते हैं, यहीं से बरदान, यहीं से लगभग आपको 2 से 2.5 किलोमीटर 2.5 किलोमीटर जाने से श्री मंदिर आता है, जगन्नाथ जी का मंदिर आता है। आप यहीं से आपकी यात्रा शुरू कर सकते हैं, पूरी का जो यात्रा है आप यहीं से ही शुरू करिए। और ये जगन्नाथ जी बंधुरा हमने गेटर का जो पहुँचे गए देखते ही पाच सामने वेलकम लिखा है यार जगन्नाथ मंदिर यहीं बोलो এখান থেকে শুরু হয় মন্দির, ওয়েলকাম লেখা আছে। আর এখানের পর থেকে আর ক্যামেরা অ্যালাউড নয় আমি। আর এই যে পাশে এই জায়গাটা হচ্ছে ধর্মশালা, এখানে সবাই এসে থাকে। আমি আপনাদের মন্দিরটা একটু দেখিয়ে দিচ্ছি, তারপরে তো আর ক্যামেরা অ্যালাউড নয়। যাই হোক,
ওই যে সেই জগন্নাথ ধাম, জয় জয় জগন্নাথ। जय जगन्नाथ, जय जगन्नाथ। ये आपका जगन्नाथ धाम है, ये आपका जगन्नाथ धाम है। ये यहाँ पे ये सिंह द्वार है, यहीं से आप दर्शन के लिए जाएंगे और यहाँ से 500 मीटर लंबी है आपका जो भगवान का लाइन दर्शन के लिए लाइन लगा है। तो भगवान का मेन है ये गरुड़धाम है, इधर से ही आपको मतलब इधर से ही आपको एंट्री है, ये सिंह द्वार है। तो आपको यहीं से दर्शन मिलेगा, भगवान का मंदिर को जाने के लिए यहीं पर रास्ता है। ये बटदांड है, ये आपका बटदांड है और यहीं से ये बैरिकेड लगा है, आपको उधर से ही आना पड़ेगा और यहाँ पे आप जगन्नाथ जी का दर्शन कर सकते हैं। और आप वन बाई वन आप अगर दर्शन करना चाहते हैं तो आपको लाइन में आना चाहिए, लाइन में। हम उसको मंदिर के सामने से, सिंह द्वार का सामने से ही वीडियो बना रहे हैं और इधर से ही आपको दर्शन के लिए जाना हो और उधर वो साइड में वो आनंद बाज़ार है, इधर वो साइड में आनंद बाज़ार है, इधर महाप्रसाद मिलता है, महाप्रसाद भगवान का महाप्रसाद इधर मिलता है। वो आपका आनंद बाज़ार है, आनंद बाज़ार है। और इस साइड ये जो है भगवान का द्वार है, ये मेघनाथ पाथरी है और ये सब इनका प्रीस्ट हैं, ये भगवान का जो भगवान का पंडित लोग हैं और भगवान जी का पंडित लोग हैं। और ये पंडा जी हैं, रुद्र पंडा जी हैं, ये भी भगवान जी का बहुत पंडित है। उन लोगों को ये भगवान का दर्शन करवाते हैं, आपको भोग भी लगा देते हैं और ये सब कुछ करते हैं। और पंडा जी कुछ बोलिए। हाँ बोलिए, अंदर वाला हम अंदर में पूजा करते हैं, आप जब आना मेरे को मिलना। हाँ, मैं अंदर में जाके पूजा भी कराएंगे, रुद्र नारायण पूजा पंडा। हाँ, अब मेरा नाम बोलो, ठीक है। जय जगन्नाथ, जय जगन्नाथ, जय जय जगन्नाथ। ठीक, देखते पेलन এত ইনফরমেশন আপনারা একটা বাইরের আউটসাইডার এসে কি করে পারবে, তাই না? তাই জন্য কাউচ সার্ফিং করুন, লোকালের সাথে ঘুরুন। আমিও লোকালের সাথে ঘুরে বহুত হেল্প পাচ্ছি, অনেক ইনফরমেশন পাচ্ছি। যেমন আমার ঠিক পিছনে জগন্নাথ টেম্পলের জন্য পেলাম, জগন্নাথের মাসির বাড়ির জন্য পেলাম, যাই হোক সব রাস্তাঘাট আশেপাশে লোকাল এরিয়া সব কিছু পাচ্ছি এই লোকালের জন্য। এনার নাম বিশ্বজিৎ, বিশ্বজিৎ বাবু। আর এনার চ্যানেলের নাম হচ্ছে দাসবাবু বিশ্বজিৎ, দাসবাবু ভুবনেশ্বর। আপনারা সাবস্ক্রাইব করবেন, আপনারা উড়িষ্যার সব কিছু পেয়ে যাবেন ডিটেলস। ঘুরতে এখানে ঘুরতে ঘুরতে আমাদের কলকাতার বাঙালি ট্রাভেল ব্লগার পেয়েছি, এসো ইন্ট্রোডাকশন দিয়ে দাও। সো গাইস, আমার নাম সন্তু মণ্ডল। তো আমার একটা চ্যানেল আছে, যে চ্যানেলটা বেঙ্গলি ব্লগার, অ্যাকচুয়ালি চ্যানেলটার নাম হচ্ছে সোসাইটি ব্লগ চ্যানেল। সো তোমরা সবাই অবশ্যই লাইক কমেন্ট শেয়ার করবে আর এই দাদাকেও হচ্ছে গিয়ে সাপোর্ট করবে, আমাকেও সাপোর্ট করবে, দাদাকেও চ্যানেলটাকে লাইক কমেন্ট আর শেয়ার। ওড়িশা কা মে ব্লগার হুম আর মেরা ব্লগ কা নাম হ্যায় দাসবাবু ভুবনেশ্বর। আপ লোগ ভি প্যার দিজিয়ে। ও ওড়িশা কা বারে মে জো ভি ট্র্যাডিশন হ্যায়, জগন্নাথ জি কা जो भी हमारा कल्चर है, वो रिच कल्चर आपको ये वीडियो सब मिलेगा, आपको कुछ भी, आपको ओडिशा के बारे में सब कुछ मिलेगा। दास बाबू भुवनेश्वर चैनल का नाम है, डू सब्सक्राइब प्लीज। थैंक यू सो मच। जय सुन ले, सब्सक्राइब करो सबाई के। और बेंगलर भाई हमारे बालीगंज काछाची थके, उड़ीसा से ऐसे देखा होच्छे, ताले भावो ट्रैवलिंग एर की मजा। हाँ, जय एंजॉय। थैंक यू। अच्छा हमारे जय जगन्नाथ, Westerners are not allowed inside Jagannath temple. But we don't know why. So we can just look from outside. Yeah. And Jai Jagannath. Jai Jagannath. Hare Krishna. Hare Krishna. What about Mayapur? Mayapur is the main city of the world, main spiritual city of the world. Okay. Because it's a birthplace of Lord Chaitanya, incarnation of Lord Krishna. And it's very, very special place, Mayapur. Mayapur is in my heart. Mayapur is in your heart. Such a golden heart. Thank you so much. Thank you so much. Hare Krishna. Hare Krishna.